आदिवासी पारदी विकास परिषद इस संगठना के माध्यम से अनुसूचित जाति जमाती आयोग के उपाध्यक्ष के नाते मुझे जो निवेदन प्राप्त हुआ उसके अनुसार मैं आज बीड़ जिला में स्थित शिरूर कासार इस आदिवासी पारदी समाज के पाड़े पर वैयक्तिक रूप से भेंट किया और इस भेंट में मेरे साथ में फॉरेस्ट के सभी अधिकारी महसूल विभाग के सभी अधिकारी सामाजिक न्याय विभाग के सभी अधिकारी एकात्मिक विकास विभाग आदिवासी विकास विभाग के सभी अधिकारी और महसूल के सभी अधिकारी उपस्थित थे यहाँ का मैंने जायजा लिया इस आदिवासी पारदी समाज को समाज के मुख्य धारा में जोड़ने की जरूरत है इन सारे जो लोगों को जिस प्रकार की अन्याय कार्रवाई प्रशासन के मार्फत से हुई है ऐसी भविष्य में कोई भी घटना न घटे और जिन अधिकारियों ने इस प्रकार की कार्यवाही की उस पर निश्चित रूप से अनुसूचित जाति जमाती आयोग कानून के दायरे में कार्यवाही करेगा और मैंने इस आदिवासी पारदी समाज को जो जगह राज्य शासन के मार्फत से उन्नीस सौ में दी थी उस जगह में उनको ठीक ठाक ढंग से कानून ढंग से विनम्रता पूर्वक उनको माइग्रेट किया जाए और इस प्रकार के निर्देश मैंने आज प्रशासन को दिए कोणाला विचार आपलं तुमच्या एका कॅमेरा झाला एका ते कलेक्ट करा बरोबर त्यांच्या एका मोबाईल आहे आपल्या एका मोबाईल आहे जागेवरून तुम्हाला बोलता येईल तुम्हाला तिथे इकडे यायची बी गरज नाही जागेवर सगळा सुसंवाद होतो दुसरी गोष्ट अशी की यांना वा वातावरण छान झालं पाहिजे जनावर आहेत त्यांचे बी जनावरांना आमच्या चारा कुठून आणायचे लोक तर देत नाही आता चारा बघूया पलीकडे पलीकडे चाल ना मग आळ मोटर परिवार होता ये ये पडतो मोटर आता शिकवणार या कॅमेरा लावला तो लावला असता तर काय झालं असता पुंज कप 8000 दिवस केले आहे मगलबारी मोर्चा अच्य पद्धति